So what have China and South Korea and Japan done to rise so quickly economically? And what are other countries, perhaps us being one of them, been maybe not doing just right to follow the same path? So today, I hope to answer that question briefly and clearly. And this is a pattern which I did not come up with, but there are some leading economists around the world which have. What do we mean by this? So prosperity, I think everybody is clear about. Growth refers to economic growth or expansion of the economy. Productivity means what? Productivity, for those who've done a bit of economics, is the return on capital and return on labor. So, for example, agar ek mazdoor hai, uski ek certain salaiyat hai, aur wo shayad 20-25,000 rupaye ya 50,000 rupaye mahine kama raha hai. How can we skill him or equip him with technology or her with technology ki wo lakh 1.5 lakh rupaye kamaye? Isse uski productivity aur value add badhti hai. Aur finally, technology and innovation. Innovation se hamari kya murad hai? I ask this question in universities like this around the country. I ask people, what do we mean by innovation? And I get part of the answers, but not the whole picture. So main innovation batana chahta hun. Aur maine ye sawal Oryx mein bhi puche hai. Kaafi Oryx se director se. Aur wo itne clear nahi hai ki innovation ki textbook definition kya hai. So innovation ka ye maksad hai, when an idea, such as the ideas hum jo TEDx mein baat karte hain, these ideas or inventions get transformed into products and services that impact society. So agar ek invention, let's say light bulb ki hui hai, magar agar electricity transmission lines nahi hai, to wo muashre pe uska asar nahi hoga. Aur muashra usse mustafid nahi hoga. So innovation ye cheez hai, aur historians kehte hain, the leading historians, ki innovation is the leading reason for the rise and fall of countries and societies. For example, Yuval Noah Harari kehta hai, 1775 mein 80% of global GDP was in Asia. Mughals, Ottomans, King, Ming dynasty, Safavid. 80% wealth yahan pe thi, log yahan pe the, magar 100 saal mein Asia Europe ka gulam ho gaya. Kyun hua? Kyunki Europe East India Company banayi, it was an innovation, a business model to get private sector investment to wage war. Phir jisko hum kehte hain pehli industrial revolution aayi, which is a steam engine. Usse factory ki paidawar bahut zyada kar di. उसने ट्रेड को बड़ा इजी कर दिया. उसकी वजह से इन लोगों में इतनी प्रॉस्पेरिटी आई. बाद में सेकंड इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई, विच इज इलेक्ट्रिसिटी, बिजली की ईजाद हुई, और इसी तो उसके बाद आईटी आई. तो इस इनोवेशन ने इनको पावरफुल किया, प्रॉस्पेरिटी दी, इकोनॉमिक पावर दिया. सो वो इनोवेशन, ये हमारा मकसद है इनोवेशन से, और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर से भी आ सकती है. नेक्स्ट आई एम गोइंग टू शो यू व्हाट सम लीडिंग इकोनॉमिस्ट्स आर सेइंग. So, for example, World Economic Forum, have people heard of the World Economic Forum? Yeah. Right? One of the leading thought leaders of the world, Klaus Schwab, unke chairman, he's the person who coined the term Fourth Industrial Revolution. And they say there are no examples of countries improving the welfare of their populations without growth. So, economic growth, badi lazmi, growth in business, growth in production. Aur ये दो लोग हैं, भगवती और परागिया, जिन्होंने इंडियन प्लानिंग कमीशन में भी काम किया है. और इन्होंने ये मुतय्यन किया कि 1991 तक जब इंडिया सिर्फ रीडिस्ट्रीब्यूट कर रहा था, तो इसका कोई आउटकम नहीं निकल रहा था. उनकी जो ग्रोथ रेट थी वो कोई 3.5% थी. उसको इनफैक्ट लोग अकारक से हिंदू ग्रोथ रेट कहते थे. मगर जब 1991 में उन्होंने ओपन अप की अपनी इकोनॉमी और प्राइवेट सेक्टर को सपोर्ट किया, फर्म्स को सपोर्ट किया, तो वेल्थ इंक्रीज की वजह से दे कुड नाउ लाइक चाइना अप्लाई इट and do better than they were doing before. और ये जो है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि long term जो country का growth है, only comes from science, technology and human capital development. And the person saying this, I don't know if you've heard of Atif Mia, मगर Atif Mia एक Princeton का professor है, and he's a Pakistani. He was on the Prime Minister's Economic Council at one time as well. And people say that he's one of the favorites to win a Nobel Prize in Economics in the next 10 years. Because of his work in innovation. And he published this, by the way, in the news in Pakistan, and he was talking about Pakistan. Ke agar humne economic growth karni hai, through productivity increase, ke hamara ek worker jo hai, wo utna hi produce kar sake, value add kar sake, jitna bhi Korea ya China mein kar raha hai, to human resource development, science and technology is a must. Now, ye sare economists ye sari cheezein keh rahe hain. Uske bawajood, काफी मुल्क, पाकिस्तान इंक्लूडेड,
इसमें कामयाबी क्यों नहीं हासिल कर रहा। तो वर्ल्ड बैंक ने 2017 में एक रिपोर्ट छाया की जिसका नाम था इनोवेशन पैराडॉक्स। तो वो इनोवेशन पैराडॉक्स है, वर्ल्ड बैंक ये कहता है कि द डेटा इज क्लियर कि जितने मुल्क टेक्नोलॉजी फ्रंटियर से पीछे हो यानी टेक्नोलॉजी एडवांस ना हो, जितना वो इसमें इन्वेस्ट करेंगे उतना ज्यादा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आएगा। कभी कभी पूरी इन्वेस्टमेंट एक साल के अंदर रिकवर हो जाती है, उसके बावजूद मुल्क जो है वो इसमें इन्वेस्ट नहीं कर रहे। तो क्यों नहीं कर रहे, या कुछ कुछ केसेस में कर रहे हैं तो उसके रिजल्ट नहीं आ रहे जैसे बाकी ममालिक में आ रहे। इसको उन्होंने बोला इनोवेशन पैराडॉक्स। तो इसकी वजह क्या है, क्यों कुछ मुल्क कामयाबी हासिल कर रहे हैं, चाइना, साउथ कोरिया, जापान की तरह, सिंगापुर की तरह, जिसकी एक्सपोर्ट कोई $320 बिलियन है, लाइक द प्राइम मिनिस्टर सेज, और हमारी कोई $21 बिलियन है, और कुछ ममालिक जो है वो नहीं कर पा रहे। तो वर्ल्ड बैंक ये कहता है उसकी वजह ये है कि जो ममालिक इसमें फेल हो रहे हैं उनका जो फोकस है वो बहुत नैरो है। वो सिर्फ देखते हैं कि R&D पे क्या एक्सपेंडिचर हो रहा है या PhD कितने जनरेट हो रहे हैं और फिर कहते हैं कि वो इनफ होगा इस सारी इकोनॉमिक ग्रोथ और इनोवेशन को रवाना करने के लिए। मगर जो ये इस तरह होता नहीं, जो लोग जो ममालिक सक्सेस हासिल करते हैं वो अंडरस्टैंड करते हैं कि ना सिर्फ कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज में रिसर्च या गवर्नमेंट रिसर्च, मगर इसका इंडस्ट्री के साथ जिसको हम लिंकेज कहते हैं, कुछ लोग ट्रिपल ई लिख जाते हैं, ये बड़ा लाजमी है। और ये कैसे होता है, ये होता है थ्रू इंक्यूबेटर्स, ये होता है थ्रू सीड फंड्स, वेंचर कैपिटल फंड्स, सर्टेन एजेंसीज ब्रिंगिंग दिस रिसर्च टुगेदर, ताकि ये रिसर्च सिर्फ जब फंडिंग खत्म हो तो रिसर्च खत्म ना हो जाए, बल्कि ये रिसर्च जो है ये ऐसी प्रोडक्ट्स बने जो सोसाइटी में फैलो। तो ये है वो कॉम्प्लीमेंटेरिटीज। और इसमें जो जिसको हम कहेंगे कि कलीदी किरदार जो है, जो सारे जो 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 ऑर्गेनाइजेशनल एंटिटी ये सारे इनोवेशन करती है वो फर्म है, वो प्राइवेट सेक्टर फर्म है। एंड दैट इज व्हाई जो फर्म जिसको हम कभी स्टार्टअप भी कहते हैं, दुनिया की जो 5 सबसे वैल्यूएबल कॉर्पोरेशंस है, हम सबको उनका नाम पता है, एप्पल, अमेज़न, गूगल, अल्फाबेट, माइक्रोसॉफ्ट, फेसबुक, वो सबसे वैल्यूएबल कॉर्पोरेशंस है पूरी दुनिया की। और अभी चाइनीज सारे आ रहे हैं। आज से 15 साल पहले सबसे वैल्यूएबल कॉर्पोरेशन जनरल इलेक्ट्रिक होती थी, या चेस मैनहट्टन बैंक होता था, या एक्सॉन मोबिल होती थी, ऑयल कंपनीज होती थी। आज वो सारी ये टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स हैं जो सबसे वैल्यूएबल है, और एक लेट्स से $700 बिलियन या $1 trillion की है, जबकि पूरी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे $200 बिलियन की है। एक जो है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से 3-4 गुना ज्यादा है। तो फर्म सेंट्रल है, और जो आज की फर्म है वो काफी नए एनवायरमेंट से गुजर रही है। एक तो वो ये है कि एक फोर्थ इंडस्ट्रियल वेव से गुजर रही है। फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का सुना है लोगों ने, राइट? तो इसमें क्योंकि ये डिस्टिंक्ट आईटी से, क्योंकि इसमें ना सिर्फ डिजिटल है लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ब्लॉकचेन, इसमें फिजिकल भी है लाइक इम्प्लांटेबल्स, लाइक न्यूरोटेक्नोलॉजी। तो ये नई इनोवेशन आ रही है, मगर जो टेक्नोलॉजी कॉस्ट है वो प्लमेट हो रहे हैं। सबको पता है क्लाउड पे जा सकते हैं। पहले अगर किसी स्टार्टअप को खड़े करने के लिए $5 मिलियन चाहिए थे अमेरिका में, तो आज शायद उसमें $10,000 से हो जाए या 5,000 से हो जाए। एक स्टार्टअप कल्चर आ रहा है, लोग जो है वो ज्यादा इनोवेट कर रहे हैं। स्टार्टअप क्या होता है, स्टार्टअप होता है एक नया बिजनेस या एंटरप्रेन्योर जो इनोवेट करता है, जिसको मैं पहले डिफाइन किया, नया बिजनेस मॉडल, नई टेक्नोलॉजी लेके आता है। राइज ऑफ न्यू टूल्स हैं, मार्केटिंग के टूल्स हैं, ERP के टूल्स हैं, HR मैनेजमेंट के टूल्स हैं, जिसके लिए अभी आपको लोग हायर करना है या ERP लेने की जरूरत नहीं, आप खरीद सकते हैं। और कैपिटल अवेलेबल हो रहा है, एंजल फंड जिसको हम कहते हैं, वेंचर कैपिटल फंड जो छोटे बिजनेसेस शुरू कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें, और एक चेंजिंग वर्ल्ड है, मिडिल क्लास राइज कर रही है, पाकिस्तान में भी कर रही है, मोबाइल टेलीफोनी राइज कर रही है, लोग एक्सेस कर सकते हैं आपकी टेक्नोलॉजी, लोगों के पास ज्यादा डिस्पोजेबल इनकम है। तो ये सारा माहौल है जिसे किसी के पास अगर एक आइडिया हो और उसमें क्लैरिटी ऑफ थिंकिंग हो और वो एब्स्ट्रैक्शन कर सके एक प्रॉब्लम को एनालाइज करके कि ये स्केल कैसे करेगा, जैसे लेट्स से इजी पैसा ने किया था कि हम रेमिटेंस कैसे कर सकते हैं, किस तरह हम खोके पूरे मुल्क में फैला सकते हैं एक ऐसे प्राइस पॉइंट पे कि आम एक जो माइक्रो एंटरप्रेन्योर या बंदा है वो उसको चलाएगा, उसको भी मुनाफा होगा और टेलीनॉर को भी मुनाफा होगा, इसको एब्स्ट्रैक्शन की। या जैसे स्टीव जॉब ने एक एब्स्ट्रैक्शन आईफोन की कि ऐसा पिक्चर वो बनाओ कि चाइना में कोई 80 साल की नानी है या पाकिस्तान में 10 साल का बच्चा है, वो सारे एक ही पिक्चर बेस्ड फोन से इंटरेक्ट कर सकते हैं, इसको हम कहते हैं एब्स्ट्रैक्शन। या मैथमेटिकल टर्म्स में हम कह सकते हैं हाईएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर, वो कॉमन कौन सो, ये आप में से जो भी इसमें जाना चाहते हैं, प्रॉब्लम को एनालाइज करना चाहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट कर सकते हैं, और जाहिर है उसके बाद इम्प्लीमेंट करना सारा चैलेंज एक्चुअली इम्प्लीमेंटेशन में होता है, जो डिसीजन होती हैं कि किसको हायर करना है, कौन सही चलेगा,
कब एक्सपैंड करना है, किस प्रोडक्ट पे फोकस करना है. जिन लोगों के पास वो थिंकिंग और परसिवेरेंस है, माहौल ऐसा बन गया कि ये बड़ी कंपनियों का दौर नहीं है, ये छोटी छोटी कंपनियों का दौर है. सो ये फर्म का चेंजिंग एनवायरमेंट है, फर्म जो है उसका कलीदी किरदार है. और कौन सबसे जो सक्सेसफुल फर्म्स हैं दुनिया में वो क्या करती है, ये स्लाइड इसको समराइज करती है. एक मैंने अमेरिकन एग्जांपल दिया और एक पाकिस्तान. सो हम ये देखते हैं कि अगर आप आईफोन अपना देखें या कोई लेट्स से स्मार्टफोन देखें, आईफोन अगर आप देखें तो 86% जो टेक्नोलॉजी है वो एप्पल की आरएनडी नहीं है, एप्पल ने वो इजाद नहीं की. आप टच स्क्रीन देख रहे हैं, आप स्टोरेज देख रहे हैं, आप बैटरी देख रहे हैं, ये सारी इन्होंने एकेडमिक और गवर्नमेंट रिसर्च से अमरीका से उठाई. ठीक. सो स्टीव जॉब्स का कमाल क्या था, उसने स्कैन किया एनवायरमेंट के कौन सी टेक्नोलॉजी, उसने उसको इंजीनियर किया इनटू अ ब्यूटीफुल प्रोडक्ट व्हिच पीपल वांटेड टू बाय. ये वो कोर साइकिल है एक फर्म की, किसी भी फर्म की, आज के जमाने में जब इनोवेशन टेक्नोलॉजी ज्यादा सक्सीड के लिए. दूसरा एग्जाम्पल फायरआई का है, जो फायरआई का लोगों ने नाम सुना. फायरआई एक पाकिस्तानी ने बनाई है, सोल फाउंडर है, उसका नाम अशर अजीज है और वह इस वक्त एक $10 billion की कंपनी है, वन ऑफ द लीडिंग साइबर सिक्योरिटी कंपनीज इन द वर्ल्ड. ठीक है, नेस्टेक पे पब्लिक है. अशर अजीज ने क्या किया, अशर अजीज ने यह देखा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस साइबर अटैक्स आ रहे हैं नेटवर्क पे नीचे कर रहे हैं और आप इनको डिटेक्ट करना बड़ा मुश्किल है. तो उसको एक ख्याल आया, और बाय द वे मैंने अशर अजीज से डिस्कस किया था और उसने बोला कि हाँ मैंने ऐसे ही किया था, यू डिस्क्राइब इट वेरी वेल. तो उसने क्या किया, उसने बोला कि जैसे पुराने जमाने में एक बादशाह को खाना देने से पहले बिल्ली को देते थे, अगर बिल्ली जिंदा रही इसका मतलब है इसमें जहर नहीं है, तो फिर वो बादशाह को खिलाते थे. तो इसी तरह उसने बोला कि मैं एक वर्चुअल नेटवर्क बनाऊंगा जो बिल्कुल रेप्लिकेट करेगी एक्चुअल नेटवर्क, उसमें भी वही ट्रैफिक आएगी और मैं इस वर्चुअल नेटवर्क पे चेक करूंगा कि कोई अटैक तो नहीं हो रहा. ठीक है ना. तो वो उसने जब ये आइडिया लेके वो वीएमवेयर के पास गया, जो कि नंबर वन कंपनी है दुनिया की इन वर्चुअल नेटवर्क्स, मगर वीएमवेयर ही कुडंट सेल द आइडिया टू वीएमवेयर. तो उसने क्या किया, एक डार्पा की वेबसाइट है, डार्पा का किसी ने नाम सुना, राइट, जैसे इंटरनेट निकला है, जैसे डार्पलेस व्हीकल निकली है, डिफेंस एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी, और उसने उनकी सारी रिसर्च कार की, जो आप में से भी कोई कर सकता है, darpa.gov में जाके बाद में, और उसको उधर एक टेक्नोलॉजी मिली जो कि ये चीज कर रही थी. उसके बेसिस पे उसने खड़ी की फायर आई उसने बनाई और उसकी डेवलपमेंट लाहौर में हुई बाद में. और उसने जब ये बनाई उसके बाद भी आगे वो सेल नहीं कर पाया, बड़ा बुरे टाइम से गुजरा, एक साल, दो साल, तीन साल, फिर बड़े वेल पब्लिसाइज अटैक्स हुए अमरीका में, सडनली इसकी डिमांड बढ़ गई. And now everybody goes to FireEye as a number one go-to tool in the US. Okay? And like I said, it's now a $10 billion company. So ये दो examples हैं कि आज की firm ने क्या करना है. Firm की capacity build करना बड़ा जरूरी है. और ये मैं जो आपको graph दिखा रहा हूँ, ये भी इस World Bank की report से है कि अगर firms invest करें या government invest करें उनकी training में, ताकि ये सलाहियत उनमें पैदा हो. इस वक्त पाकिस्तान में एक फुकदान है सलाहियत का firms. तो whether it is about finance or human resource or logistics, जो training है, जो latest training, वो बहुत कारामद साबित होती है. और मैंने by the way ये देखा है, मैं श्यामपुर गया था, वहाँ पे एक forward sports के नाम से है, उस forward sports football export करती है पूरी दुनिया को. पहले चाइना ने ये market ले ली थी, इन्होंने invest किया अपने लोगों में invest किया, इनको insurance दी, अच्छी salary दी, अच्छा environment दिया, इन्होंने technology दी, इन्होंने R&D setup किया. And now they are one of the top sports boat producers in the world, that forward sports. इसी तरह एक और कंपनी है Atlantic, उन्होंने surgical instruments में ये किया. So पाकिस्तान में कुछ examples हैं और तरक्की के लिए हमें इस तरह के हजारों और examples चाहिए. अभी मैं आता हूँ Ignite पे, कि Ignite, which is owned by the government, हमने अपनी थोड़ी सी जो हमारी capacity थी और funding थी, उससे जो मैंने पहले आपसे जिक्र किया ecosystem या complementarities, वो हमने तैयार करने की कोशिश की. ठीक है. सो एक तो हमने 5 इनक्यूबेटर सेटअप किए वर्ल्ड पूरे पाकिस्तान में, और उसके अलावा हमारा सीड फंड है जो फंड करता है स्टार्टअप्स या दीज इनोवेटिव कंपनीज. सो ये कुछ एग्जांपल्स हैं. पहला एग्जांपल इलेक्ट्रोक्योर है, मैं पहले भी किसी से डिस्कस करा था. तो इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इंटरनेट ऑफ थिंग्स के जरिए 90% बिजली की चोरी और लाइन लॉसेस बचाई है. पाकिस्तान में तकरीबन 30-35% लॉस हो जाता है, जो कि नेशन वाइड $1.8 billion बन जाता है एनुअली. और इनको भी एक इन्होंने 1.5 साल में ये प्रूव करके दिखाया, और भी एक चाइनीज कंपनी ने इनको ऑफर किया $56 million इन्वेस्टमेंट टू टेक टू द नेक्स्ट लेवल. और जब कोई आपने इन्वेस्ट करता है, चेक लिखता है, वो बताता है कि आपका कमर्शियल वायबिलिटी हो गई.
दूसरा एग्जाम्पल मैं देना चाहता हूँ स्मार्ट स्टैंड जो कि नस्ट में एक प्रोफेसर ने डेवलप किया और अभी ये रेडी है फॉर टेस्ट ट्रायल. ये इम्प्लांटेबल, जैसे पहला AI और IoT था, ये इम्प्लांटेबल है जो जो जिन लोगों की एंजियोप्लास्टी वगैरह हुआ होता है तो ये डिटेक्ट करता है कि जो स्टेंट है ब्लड वेसल में वो स्लिप तो नहीं हो रहा या री नैरोइंग तो नहीं हो रही या ब्लड क्लॉटिंग तो नहीं हो रही. इसी तरह फाइनल एग्जाम्पल, इस तरह के हमारे तकरीबन 50 से ज्यादा एग्जाम्पल्स हैं, मैं सिर्फ टाइम है 3 देने का. वर्नेटली ऑगमेंटेड रियलिटी का सॉफ्टवेयर है, उसको देखकर जो बच्चे हैं जिनमें न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं ऑटिज्म से लेके और किस्म के, वो टेलीविजन पे सर्टेन फिगर्स देखते हैं, उससे उनकी मोटर स्किल्स, फंक्शन स्किल्स और कॉग्निटिव एग्निशन स्किल्स इंप्रूव होती हैं. और ये भी आग खान में चल रहा है, फाउंडेशन हॉस्पिटल कराची में चल रहा है, आठ नौ हॉस्पिटल में चल रहा है एंड दे आर नाउ लुकिंग एट एक्सपेंडिंग वर्ल्ड वाइड. सो ये इसके हमारे कुछ अल्लाह के फजल से सक्सेसेस थी. और इन सक्सेसेस की वजह से यूनाइटेड नेशंस इंडस्ट्री डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यूनिडो जो है उसने आउट ऑफ 168 मेंबर कंट्रीज इग्नाइट को सिलेक्ट किया फॉर रिमार्केबल एफर्ट्स इन पॉलिसी स्ट्रेटजी एंड इनिशिएटिव्स इन फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन. एंड फाइनली माय फाइनल आइडिया जो कि मेरा उनवान है और टाइटल है मेरे प्रेजेंटेशन का व्हिच आई वांट टू लीव यू विद, पॉल रोमर वॉन द नोबेल प्राइज दिस ईयर लास्ट ईयर इन इकोनॉमिक्स. For an idea has been spreading since 1990, magar now it's got widespread acceptance around the world in government policy making. And that idea is really the idea worth spreading in lagging countries. Political and social norms impede the spread of technology, bad rules, old ways of thinking, and self-imposed limitations. Yani farsuda khayalat.